हेलो फ्रेंड्स, मैं रज़ी अमान आपको अपने चैनल गार्डनिंग और रूफटॉप पे एक बार फिर से वेलकम करता हूं। दोस्तों, आज का वीडियो थोड़ा खास है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। एक्चुअली क्या है, मैंने कुछ दिन पहले एक ऑनलाइन प्लांट परचेज़ किया था, तो उन्होंने मुझे परसों ये वहाँ से थ्रू स्पीड पोस्ट भेजा है और आज मुझे मिल गया दोस्तों। तो काफ़ी अच्छी डिलीवरी भी कही जा सकती है। प्लांट काफ़ी हेल्दी है, मैंने खोल के पहले देख भी लिया है, तो सोचा आप लोगों को भी दिखा दूँ, उसकी अनबॉक्सिंग कर दूँ कि कौन सा प्लांट है, क्या है और कैसे क्या करना है इसके लिए। तो ये कौशिक देवनाथ हैं कलकत्ता से, तो इनसे मैंने ये परचेज़ किया है दोस्तों। तो आज ही मेरे पास आया है ये प्लांट, और थ्रू स्पीड पोस्ट, देखो स्पीड पोस्ट का वहाँ पर लोगो भी लगा हुआ है। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए दोस्तों, चलिए इसको निकालते हैं इस बॉक्स से। दोस्तों, पैकिंग उन्होंने काफ़ी अच्छी कर रखी थी, तो अब मैं इसको आराम से ऑलमोस्ट सारे पेपर जो हैं वो निकाल देता हूँ। तो पेपर सारे मैंने निकाल दिए दोस्तों। उन्होंने काफ़ी अच्छी पैकिंग कर रखी थी, नीचे से टैग भी कर रखा था ताकि ये इधर उधर हिले डुले ना। तो ये बॉक्स को हटा देता हूँ। अब प्लांट जो है वो मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आप एक लुक लीजिए, आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि कितना हेल्दी प्लांट है और ये कौन सा प्लांट है। तो चलिए दोस्तों, इसको निकालते हैं। पहले उन्होंने पैकिंग बहुत अच्छी कर रखी है। ये देखिए दोस्तों, इन्होंने एक छोटे से, तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि ये कौन सा प्लांट है दोस्तों। तो ये मिनिएचर बैम्बू है दोस्तों, इसको हम चाइनीज़ बैम्बू भी कहते हैं हमारे यहाँ पे। तो ये एक्चुअली क्या है ना दोस्तों, इंडिया में जो भी छोटी चीज़ होती है, पता नहीं रीज़न, आई डोंट नो वाई, तो उसको हम चाइनीज़ नाम दे देते हैं। तो एक्चुअली क्या है, मिनिएचर बैम्बू है दोस्तों, और ये काफ़ी अच्छा है। थोड़ी सी लीव्स जो है येलो हो गई हैं दोस्तों, तो वो ज़रूरी दोस्तों है कि इतने दूर से कलकत्ता से ट्रैवल करके आया है और इसको पानी बिल्कुल ना दिया गया है। पानी एक्चुअली देने से वेट ज़्यादा हो जाता है, तो पोस्टिंग जो पोस्ट का चार्ज होता है वो ज़्यादा हो जाता है दोस्तों। तो उससे बचने के लिए इसमें पानी कम दिया गया है। तो ऑल ओवर ये दोस्तों प्लांट काफ़ी अच्छा है। तो अब बात करते हैं कि मैंने इसे परचेज़ कहाँ से किया दोस्तों। फेसबुक पे एक पेज है जिसका डिस्क्रिप्शन में, जिसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स उसमें दे दूंगा, कि आप भी जाकर उस पर परचेज़ कर सकते हो दोस्तों। कोई प्रमोशन नहीं है। प्लांट मुझे अच्छा मिला है और अच्छे प्राइस में मिला है। एक्चुअली क्या है कि मुझे ये इसके लिए टोटल 300 पे करने पड़ गए, लेकिन दोस्तों कलकत्ता से आया हुआ तो 189 रुपीज़ इसका जो पोस्टर चार्ज है वो लग चुका है। तो ऑलमोस्ट मुझे 111 रुपये का ये प्लांट है, और बाकी जो पोस्ट का चार्ज है वो दोस्तों, वो तो ऑब्वियसली हमें ही देना पड़ेगा कि हम प्लांट मंगा रहे हैं। तो एक 300 का मुझे प्लांट पड़ गया है, लेकिन ये मैं इससे काफ़ी खुश हूँ दोस्तों। यहाँ पे मैंने बहुत जगह इसको सर्च किया, लेकिन ये मुझे मिला नहीं था दोस्तों। और जिनको बोनसाई का शौक़ है दोस्तों, उसको वो लोग भी इसको ले सकते हैं दोस्तों, और इसको प्रोपेगेट भी कर सकते हो। आपके पास अगर एक प्लांट आ गया है तो इन फ्यूचर आप इसको प्रोपेगेट कर सकते हो, बहुत सारे प्लांट बना सकते हो। तो ये आपके ऊपर दोस्तों, आप इसके साथ क्या करना चाहते हो। हाँ, अब यहाँ से थोड़ा सा बेटर लुक आ रहा है दोस्तों इसका। तो इसको हम अगर चाहे तो एक बोनसाई ट्रे में ग्रो कर सकते हैं एज अ बोनसाई। अगर आप, जैसे हम गांव में, आई थिंक मैं तो गांव से बिलोंग करता हूं, तो मुझे पता है कि गांव में जो बैम्बू के जो पूरा एक जो जहाँ पे बैम्बू मिलता है किसी तालाब के किनारे या कहीं पे होता है, तो उसे बसवारी कहते हैं हमारे यहाँ। तो वो बहुत ज़्यादा, मतलब एक बहुत ह्यूज होता है, बहुत ज़्यादा बड़ा होता है। आप उसका एक छोटा सा रूप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो दोस्तों। बिल्कुल आपको देखने में वही फील आएगा जैसा आप एक इतना बड़ा जो बैम्बू का ट्री है उसके साथ जो आप टीला देखते हो, वही फील आएगा, लेकिन आपको एक मिनिएचर लुक में नज़र आएगा। तो आप इसको परचेज़ कर सकते हो दोस्तों। बाकी की जो डिटेल है, इसकी केयर कैसे करनी है, उसके लिए अलग से वीडियो मैं बनाऊंगा। अभी मुझे भी इसके बारे में बहुत सारी बातें जाननी हैं, तो वो सारी बातें मैं कलेक्ट करके
फिर आप लोगों को बताऊंगा कि इसकी केयर कैसे करनी है, इसकी प्रोपगेशन कैसे करनी है, इसको कहाँ पे प्लेस करना है, इसको कौन सा फर्टिलाइज़र देना है वगैरह वगैरह। जब इसको रिपोर्ट करूंगा तो वो सारी की सारी बातें मैं आपके साथ शेयर करूंगा, एक साथ में सारी की सारी बातें शेयर करूंगा। तो थैंक्स कौशिक जी, आपने मुझे ये भेजा और बहुत अच्छी हालत में भेजा। और अगर किसी को डिटेल चाहिए कि मैंने कहाँ से परचेज़ किया है तो दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर आके बताइए, तो मैं उसको डिटेल शेयर कर दूंगा। अभी तक मैंने कौशिक जी जो जिनसे मैंने प्लांट मंगाया है उनसे मैंने एक्चुअली परमिशन नहीं ली है कि मैं उनकी डिटेल शेयर कर सकता हूँ। इस वजह से मैंने उस पर जो पैकेट था उसके जो उनकी डिटेल्स थी और एड्रेस वगैरह फ़ोन नंबर मैंने उस पर ब्लैक टेप लगा रखा था। तो उनसे एक बार पूछ लूँगा कि मैं उनको शेयर कर सकता हूँ। तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि अगर आप लोगों को चाहिए तो मैं उनसे पूछ के आप उनकी डिटेल या उनका फ़ोन नंबर आपको प्रोवाइड कर दूंगा, क्योंकि वो सेलर हैं तो ऑब्वियसली वो सबको अपना फ़ोन नंबर देते ही होंगे। तो मैं उनको उनसे पूछ के आप कमेंट में आप कमेंट करेंगे तो मैं उसको आप लोगों को दे दूंगा। हाँ, और एक बात तो दोस्तों फिर से बता देता हूँ, मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ किसी का। मुझे पर प्लांट चाहिए था, मैंने परचेज़ किया दोस्तों, मुझे कोई फ्री में नहीं मिला है। तो एक बात आप लोग अच्छे से मतलब जान लीजिए कि मैं जो भी बात करता हूँ जेन्युइन करता हूँ, जो मैं फील करता हूँ गार्डन में। और बहुत सारी वीडियोस हैं जो दोस्तों बहुत सारे लोग यूजलेस बोलते हैं कि ये ज़रूरत नहीं डालने की। दोस्तों एक्साइटमेंट में मैं वीडियो डाल देता हूँ, इसलिए कि जो भी प्लांट मैं परचेज़ करता हूँ, लास्ट वीडियो तो मैं 2 प्लांट परचेज़ किए थे उसकी वीडियो डाल दी थी। तो परचेज़ करता हूँ उसके प्राइस भी बताता हूँ कि उसकी प्राइस एक्चुअली जो मुझे क्या मिला है। आप लोग बार्गेन करके और भी कम कर सकते हो या फिर और भी महंगा मिल सकता है आप लोगों को, तो उसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। तो ठीक है दोस्तों, ये थी दोस्तों इस खूबसूरत से प्लांट की अनबॉक्सिंग। बाकी डिटेल दोस्तों इसकी जो रिपोर्ट करूँगा, इसकी केयर कैसे करनी, कहाँ रखना है, क्या क्या इसको देना है, सारी बातें मैं बताऊँगा नेक्स्ट वीडियो में, बहुत जल्द आने वाली है। तो फिर मिलेंगे बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने पौधों का ध्यान रखिए। नमस्कार। और हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।